खांसी आ रही है। मुझे नहीं अच्छा लगता जब तुम ऐसे परेशान होती हो। अब फिक्र नहीं, डॉक्टर मॉम का कफकोडीन है ना, अब पहले से ज्यादा और भी शक्तिशाली। डॉक्टर मॉम का कफकोडीन आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बना, अब और भी ज्यादा असरदार, सर्दी खांसी से राहत बिना किसी साइड इफेक्ट। थैंक यू मम्मा। थैंक यू डॉक्टर मॉम, बिकॉज मॉम नोज एवरीथिंग।